अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऑपरेशन के सिलसिले में एक जगह पे सर्च ऑपरेशन कर रहे हैं दरिया के किनारे। और यहाँ पे एक नई चीज़ मैंने देखी है, तो मैंने कहा बाकी लोगों को भी दिखाऊं कि ये ज़बरदस्त आइडिया है और बहुत इफ़ेक्टिवली काम कर रहा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे एक्चुअली क्या चीज़ चल रही है और वो कैसे काम कर रही है। ये यहाँ पे एक आटा पीसने वाली चक्की लगी हुई है जो दरिया के पानी को इस्तेमाल करते हुए चल रही है, पानी के बहाव को इस्तेमाल करते हुए चल रही है। मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ ये कैसे काम करती है। यहाँ से पानी अंदर इनलेट है इन जगहों से, और ये यहाँ से पानी अंदर सक हो रहा है। और उसके बाद ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये 4-5 चक्कियाँ लगी हुई हैं जो चल रही हैं, और वो वहाँ से नीचे से पानी का आउटफ्लो हो रहा है और इसके साथ साथ आटा बनता जा रहा है। ये ऊपर से दाने हैं जो उसके अंदर जा रहे हैं और नीचे चक्कियाँ पानी के ज़रिए चल रही हैं और आटा बन रहा है। तो ये एक ज़बरदस्त आइडिया है।